नॉर्थ कश्मीर के बारामूला जिले के वाहिदना चंदूसा इलाके में सोमवार सुबह अचानक गोली चलने से दहशत फैल गई। गोली चलने की आवाज़ जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के चीफ कोऑर्डिनेटर फजल महमूद के घर से आई। गोली की आवाज़ सुनकर लोगों को लगा कि आतंकवादियों ने उनके घर पर हमला कर दिया है। जब काफ़ी देर तक फायरिंग की और कोई आवाज़ नहीं आई तो लोग फजल के घर की ओर गए तो पता चला कि ये फायर सुरक्षा में तैनात पीएसओ की राइफल से हुआ है। राइफल से निकली गोली पीएसओ अल्ताफ हुसैन को इलाज के लिए तुरंत नज़दीकी हॉस्पिटल पहुंचाया गया। पुलिस ने इस संबंध में मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। I hope once you visit this campus, your all queries regarding admission shall be fulfilled. Do visit us before seeking admission anywhere. जीके अपडेट रहे हमारे साथ। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमारा Facebook पेज लाइक जरूर करें। For advertisement, please contact 705-109-1811.